आज मैं एक एक्सरसाइज करने वाला हूँ और उस एक्सरसाइज में मैं एक आज मैं इस एक्सरसाइज में मैं हिचकी गायब करने का एक तरीका बताने वाला हूँ। और इस तरीके को अप्लाई करके 1 मिनट में हिचकी कोई भी गायब कर सकता है। और ये तरीका मैंने बहुत अपने फ्रेंड्स पे अप्लाई किया हुआ है। जिसको भी हिचकी आ रही थी मैंने उससे कहा उसी समय कर ये एक्सरसाइज, और उसकी हिचकी उसके बाद गायब हो गई थी। और मैंने भी अपने अपने पे अप्लाई किया हुआ है बहुत बार। तो इसको करने से हिचकी गायब। ठीक है, सो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट ऐसे करेंगे कि बस 1 मिनट में इसकी गायब हो जाएगी आपकी। और एक्सरसाइज करने का सबसे पहला तरीका है कि सबसे पहला स्टेप है सांस लीजिए जोर जोर से ऊपर को, लाइक दिस। सांस ले ली। उसके बाद सांस को लेने के बाद नीचे को आते टाइम रोक दीजिए। ठीक है, रोक देना है ऐसे। ठीक है, इसको हमने 1 मिनट तक पूरा रोक देना है। और 1 मिनट के बाद ये होगा कि मतलब जितनी देर तक आप रोक सकते हैं रोकिए। और उसको रोकने के बाद आपकी हिचकी गायब। डेफिनेटली 1 मिनट बाद आपकी जो सांस रुकी हुई सांस बाहर निकलने के बाद आपकी हिचकी गायब। ओके, बाय।